रहीम अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू माय चैनल एजुकेशनल टिप्स। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। तो बच्चों, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ अब विजिट टू क्यूरा माइन। लास्ट टाइम मैंने आपके साथ रीडिंग शेयर की थी, आज मैं आपके साथ इस एक्सरसाइज का सोल्यूशन शेयर करूँगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना आज का लेक्चर। सबसे पहले हमारे पास यहाँ पर जी है वोकेबलरी के ऊपर आ जाते हैं। तो हमारे पास सबसे पहले वर्ड्स हैं, उसके हम लोगों ने मीनिंग लिखने हैं। फास्कनेट यानी अट्रैक्ट करना, टनल एंड आर्टिफिशियल अंडरग्राउंड पैसेज यानी कि नीचे से एक रास्ता गुजरता। उसके बाद फिर आ जाते हैं स्टनिंग अट्रैक्टिव यानी अपनी तरफ अट्रैक्ट करने वाली चीज़। यूटिलाइज इफेक्टिव यूज, कैप्टिवेटिंग, एंगेजिंग, फिनोमिना, अकरेंस, मूवमेंट्स यानी मेमोरियल यानी कि एक यादगार, ठीक है। ब्रिलियंटली, एक्सपेक्टेशनली यानी कि एक एक्सपेक्ट कर रहे होते ना हम लोग कि ये काम होगा, ठीक है जी। अमेजमेंट, अस्टॉनिशमेंट यानी हैरान कौन, एक्यूमुलेट्स, गैदर, सोवरियन, मेमोरियल, ठीक है जी। ये देख लीजिए। उसके बाद फिर हम लोग आ जाते हैं नीचे। इसके अंदर क्या है? सुफिक्स है। बेटा सुफिक्स क्या होता है? एक वर्ड है हमारे पास रीड, READ, रीड। अब मैं इधर लगा दूं ING, ठीक है। ये ऑल्दो एक अलग एक चीज है, ग्रामर में इसका एक अलग वैल्यू है, ठीक है। तो ये क्या होगा, जो बाद में आने वाली चीजें होती है ना, वो क्या होती है, हमारे पास सुफिक्स होती हैं। अब देखिए इसके आगे वाले एग्जाम्पल में आप लोग को और क्लियर हो जाएगा। ये उन्होंने वर्ड सुफिक्स दिए हुए हैं, आप लोगों ने इनको लगाना है। जब फास्ट TION है ना, फास्कनेशन, ठीक है। और आपने बताना है ये क्या है। ये नाउन है। MENT एक्साइटमेंट नाउन है। वो LY वाइजली एडवर्ब। TION एडॉप्टेशन नाउन है। ARY इमेजिनरी है। इमेजिनरी क्या है? ये एक एडजेक्टिव है। IZE क्रिस्टलाइज, IZE आ गया ना आखिर में, ये क्या है? ये वर्ब है। ITY मिनियोरिटी नाउन, ठीक है जी। उसके बाद फिर हम लोग आ जाते हैं अपने क्वेश्चंस पर, शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स पर। आंसर दिस क्वेश्चन, कॉम्प्रिहेंशन क्वेश्चन है ये। पार्ट नंबर 1 के अंदर आ जाते हैं, वेयर आर द ख्यूरा सॉल्ट माइन लोकेटेड, यानी कि वो कह रहे हैं कि जो ख्यूरा की जो सॉल्ट माइन है ये कहाँ पर लोकेट करती है। तो इसका आंसर है जी, मैं आपको दिखाती हूँ। द ख्यूरा सॉल्ट माइन आर लोकेटेड ऑन द राइट बैंक ऑफ द जेहलम रिवर, ठीक हो गया। अब आ जाते हैं बी पार्ट पे। हाउ मच सॉल्ट इज एनुअली प्रोड्यूस बाय दीज माइंस, कितना सॉल्ट ये प्रोड्यूस करती हैं ये माइंस। और 8,50,000 टन्स ऑफ रॉक सॉल्ट इज प्रोड्यूस्ड एनुअली बाय द क्यूरा माइन। उसके बाद फिर आ जाते हैं सी पार्ट पे। हु फर्स्ट डिस्कवर्ड द क्यूरा माइंस, किसने बनाया? द क्यूरा माइन वाज डिस्कवर्ड बाय अ ब्रिटिश माइनिंग इंजीनियर नेम डॉक्टर H वर्थ, ठीक हो गया जी। डी पार्ट पे आ जाते हैं। व्हाट इज द मोस्ट रिमार्केबल थिंग अबाउट दीज माइंस? द मोस्ट रिमार्केबल थिंग अबाउट द क्यूरा माइंस इज द स्टनिंग नेचुरल ब्यूटी एंड यूनिक फॉर्मेशन क्रिएटेड बाय द रॉ सॉल्ट, ठीक हो गया जी। उसके बाद फिर आ जाते हैं ई पार्ट पर। हाउ मैनी विजिटर विजिट द क्यूरा माइन एनुअली, कितने लोग विजिट करते हैं द क्यूरा माइन सॉल्ट माइन आर विजिटेड बाय अप टू 2,50,000 टूरिस्ट एनुअली। उसके बाद एफ पार्ट पे आ जाते हैं। what did you find most exciting about the Khewra mines? The most exciting thing that I found in the Khewra mines were miniature replicas of famous movements, ठीक है जी। famous movements, salt fountains and tunnel within the salt mine। हमने रीडिंग में डिस्कस किया था ना कि फाउंटेन्स थी, टनल्स थी, ठीक है। उसके बाद फिर आ जाते हैं जी पार्ट पे, लास्ट पार्ट है जो हमारे पास। हाउ कैन यू डिक्लेयर दीज माइंस एज अ नेचुरल वंडर, यानी कि आप इसको नेचुरली कैसे डिक्लेयर कर सकते हैं। द क्यूरा माइंस नोन एज द सेकंड लार्जेस्ट माइन एंड होम टू स्टनिंग नेचुरल फॉर्मेशन आर आल्सो मिनिएचर replicas of famous movements, adding to their status as a remarkable natural wonder, ठीक हो गया जी। उसके बाद फिर हम लोग आ जाते हैं नेक्स्ट पेज के ऊपर। नेक्स्ट पेज के अंदर ना इसका है जी ये यूज ऑफ लैंग्वेज। आपने जिस तरह से हम लोगों ने पिछले एक्सरसाइज के अंदर किया था ना, नाउन प्रोनाउन, उसके अंदर हम लोग एडजेक्टिव वगैरह डिस्कस किया था, नाउन भी बताया था मैंने आपको, तब प्रोनाउन भी बताया था। अब आपने भी इधर भी ये चीज़ें अंडरलाइन करनी है, ठीक है। पार्ट नंबर ए आ जाते हैं। माई फैमिली प्लान अ ट्रिप टू द क्यूरा माइन। माई जो है वो यहाँ पर नाउन होगा। इट वॉज अ प्लीजेंट मॉर्निंग इन मार्च। प्लीजेंट क्या है? नाउन होगा। आई वॉज सो एक्साइटेड दैट आई कुड हार्डली स्लीप एट नाइट।
प्रोनाउन, ठीक है जी। The amazing Khewra Mines are situated on the right bank of the river Jhelum. Amazing क्या है? Noun है. The weather was clear and the sun was shining brightly. Clear क्या है? Clear और shining brightly क्या है? Noun. It was so fascinating to stand in front of the world's second largest assortment. Fascinated क्या है? Pronoun है. और second largest क्या है? Noun है. On entering the mines, I saw a spectacular view in front of me. Noun, spectacular. ठीक है. It seems I have entered into a beautiful phenomena covered in a salt. Noun है, beautiful. I always wanted to ride a mining train and my wish came true here. My जो है वो noun है. उसके बाद फिर आ जाते हैं the electric train that runs from the entrance of the mine to the main hall is said to be फ्रॉम द 1930s. नाउन, दोनों नाउन हैं, ठीक है। के अंदर आ जाए। द ट्रेन राइड टुक अस टू द असेंबली हॉल वेयर मोर वॉन्डर्स वर वेटिंग फॉर अस। असेंबली क्या है हमारे पास यहाँ पे? नाउन है, ठीक है जी। अब नेक्स्ट पेज पे आ जाइए। तो नेक्स्ट पेज पे हम लोगों ने राइट अ पर्सनल रिकाउंट। आप लोगों ने एक पर्सनल पैराग्राफ से लिखे हैं जिसके अंदर आप ट्रिप के बारे में लिखें, ठीक है। राइट योर पर्सनल रिकाउंट ऑन द ट्रिप इन 150 to 200 words. This trip will help you to construct your recount, ठीक है जी। आपने लिखना है। तो ये देखिए, I recently went on a trip with my family to Azad Kashmir, a beautiful view often called heaven on earth. Azad Kashmir, a special region in the mountain. We started our journey in Muzaffarabad, the main city of Azad Kashmir. The mountain and green valley there were amazing. I felt like we were in a magical world. Our first stop was Neelam Valley. It was like a picture with sparkling stream and big. Wait a minute. And big forest. We went on a walk and found Rattigali Lake, which had stunning blue water surrounded by mountain. Then we went to Pir Chasni, high mountain from where we could see the whole valley. It was so peaceful and made us feel refreshed. We took lots of pictures to remember the beautiful views. We also visited Rawalakot, a town in the Poonch Valley. It was like a यहाँ पे लिखें, it was like a fairy tale with colorful plants, animals and rivers that looked like they were flowing in the painting. The people in Azad Kashmir were very friendly and make us feel welcome. We tried their delicious food like Kashmiri plow and seekh kebab, which were really tasty. The trip was a special time for us to relax and enjoy nature. The memories we made, the beautiful sights we saw, and the kind people we met will always be in our hearts. ठीक हो गया जी। तो ये था आज का लेक्चर। आई होप सबको समझ आ गया होगा। अगर आज का लेक्चर आप सबको समझ आ गया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियोस को लाइक कर दीजिएगा और साथ साथ बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। इससे जी मेरी आने वाली हर लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंचेगी। मिलती हूँ किसी वीडियो में। दुआओं में याद रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।